तो हेलो गाइस, आ गए हैं एक और नए वीडियो के साथ। इसमें साउंड की प्रॉब्लम है और कुछ दोस्त हमारे ऐसे भी हैं जो आप देख सकते हैं आईसी बदलने के बाद भी ये कहते हैं कि सर साउंड नहीं आ रहा है हमारा। तो साउंड की प्रॉब्लम आज दूर करते हैं। आईसी बदलने के बाद भी साउंड अगर नहीं आए तो आईसी के बदलने के बाद भी अगर साउंड नहीं आ रही है तो आपको क्या करना है, आप देख सकते हैं ये कंडेंसर से आगे रेजिस्टेंस लगी हुई हैं दो। इनके जो ये पीछे वाले हिस्से हैं यहाँ से एक तार जोड़ के आपको इसके आगे तार जोड़ना है आगे वाले में। ये यहाँ पे जो सामान लगा हुआ है ये आपको हटा देना है, दोनों साइड में से सामान हटा देना है और यहाँ से एक जंपर यहाँ जोड़ना है और इधर वाले से दूसरे चैनल से एक जंपर यहाँ जोड़ना है और आपकी आवाज़ बिल्कुल कम्प्लीटली ओके आएगी। रेजिस्टेंस के पीछे से जोड़ना है आपको। ये जो रेजिस्टेंस है इनके पीछे की साइड से आप दो तार लीजिए, दोनों तार यहाँ जोड़ दीजिए, एक इस वाले में आगे वाले में, एक इधर वाले में, और फिर देखिए आप कमाल। तो अभी मैं आपको जोड़ के दिखाता हूँ और चेक करके दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब आप देख सकते हैं। Decided to do it that way, and the whole world is 184 countries. ये देखिए दोस्तों, ज्यादातर वैज्ञानिक भी मानते हैं कि वायरस चीन के वुहान शहर में स्थित एक एनिमल मार्केट। ठीक है दोस्तों, सब कुछ क्लियर है। काम किया है। अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो ने भी इस बात पर खेद जताया है थैंक यू कि दोस्तों। वायरस के पैदा होने की स्टडी के लिए अंतर्राष्ट्रीय किम जोंग उनकी पर्सनल ट्रेन उत्तर कोरिया के पूर्वी तट पर दिखाई दी। वेबसाइट मॉनिटरिंग प्रोजेक्ट 38 नॉर्थ ने इन तस्वीरों को जारी किया था और इसमें दावा किया गया था कि 21 और 23 अप्रैल को वॉनसान के लीडरशिप स्टेशन पर किम जोंग की ट्रेन देखी गई। ट्रेन दर्जा हासिल है। किम जोंग की सारी सिक्योरिटी है। इस ट्रेन की लोकेशन से ही